तो हेलो गाइस, क्या आपको पता है कि आपका 13% ऑफ न्यूरॉन जो है वो रातों रात बर्बाद हो रहा है। कैसे हो रहा है आइए समझते हैं इस वीडियो में। देखिए ये होता है अपना ब्रेन सेल। ठीक है, ये ब्रेन सेल में क्या होता है ना कि बाहरी इन्वेडर आता है। बाहरी इन्वेडर क्या करता है, आपके ब्रेन सेल को डिस्ट्रॉय करने का कोशिश करता है। बट अपने ब्रेन सेल में एक माइक्रोग्लिया सेल होता है जो कि हमें प्रोटेक्ट करता है इन इन्वेडर से। अब कैसे प्रोटेक्ट करता है, ये माइक्रोग्लिया जो है ना, ये इन्हें आकर के फाइगोसाइटोसिस प्रोसेस के थ्रू इसे पूरा निगल जाता है। अब इसे निगलने के बाद फिर पूरा डाइजेस्ट कर जाता है और फिर ये यहाँ पे खत्म हो जाता है इन्वेडर सेल। बट हाँ, ये माइक्रोग्लिया करता क्या है, जैसा कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था कि 13% ऑफ न्यूरॉन आपका डिस्ट्रॉय हो रहा है। वो 13% ऑफ न्यूरॉन आपका डिस्ट्रॉय होने से बच सकता है अगर आपका माइक्रोग्लिया सही से परफॉर्म कर रहा है। कैसे ये सही से परफॉर्म करता है, माइक्रोग्लिया जो होता है वो आपके ब्रेन सेल का धीरे धीरे न्यूरॉन और साइनेप्स को खाता है। हाँ, सही सुना आपने, ये धीरे धीरे करके आपके न्यूरॉन और साइनेप्स को खाता है। अब उसके बाद फिर क्या होता है, ये न्यूरॉन और साइनेप्स को इसलिए खाता है ताकि आप लोग सही से परफॉर्म कर सको, आप लोग सही से अपना दिनचर्या जी सको। ठीक है ना। और यहाँ पे क्या होता है, अगर आप लोगों का नींद पूरा नहीं होता है तो उसके वजह से क्या होता है, आपका 13% ऑफ न्यूरॉन जो है वो डेली डिस्ट्रॉय हो सकता है। अगर आपका डेली सही नींद नहीं होता है पूरा ना, तो आपका 13% ऑफ न्यूरॉन डिस्ट्रॉय हो सकता है। और एक फन फैक्ट बताऊं क्या, अपना जो ब्रेन होता है उस पे 13 बिलियन, नॉट अ स्मॉल नंबर, 13 बिलियन ऑफ न्यूरॉन होता है अपने पूरे लाइफ टाइम में। ठीक है, तो होप करते हैं आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला ही होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।